तो मैं आज आपको कोसोम ई कफ सिरप के यूजेस यानी कि इसके इस्तेमाल बताऊंगा। मैं हूं आपका अपना फार्मासिस्ट डॉक्टर अब्दुल राफे। मैं डॉक्टर ऑफ फार्मेसी हूं, यानी मेरी जो स्पेशलिटी है वो फार्मेसी है। मैं माहिर अद्वियात हूं और आप देख रहे हैं राफे हेल्थ केयर चैनल। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। इसका जो ब्रांड नेम है वो कोसोम ई है और जो इसके जेनेरिक एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है वो अमोनियम क्लोराइड है, डाइफेनहाइड्रामिन हाइड्रोक्लोराइड है और अमाइनोफाइलिन है। ये खांसी का शरबत है, खांसी का सिरप है। इसके अंदर 3 दवाइयाँ जैसे मैंने आपको बताया। अमोनियम क्लोराइड जो है ये एक्सपेक्टोरेंट है, यानी कि बलगम को निकालता है, उसमें हेल्प करता है बॉडी की उसको बलगम को निकालने में। डाइफेनहाइड्रामिन ये एंटी एलर्जिक मेडिसिन है, यानी कि एलर्जी वगैरह को ट्रीट करती है। अमाइनोफाइलिन जो है ये ब्रोंकोडायलेटर है, ये जो है पेशेंट को सांस लेने में आसानी करता है। पेशेंट के जो ब्रोंक्यूल्स हैं उनको डायलेट कर देता है, जिससे वो आसानी से सांस ले सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी दवाई का कॉम्बिनेशन है इसके अंदर। कोसोम ई कफ सिरप के जो मैन्युफैक्चरर हैं वो मार्टिन डाव है और ये जो है कोसोम ई ये प्रोडक्टिव कफ के लिए यूज़ होता है, यानी कि बलगमी खांसी के लिए यूज़ होता है। इसके अलावा अगर रैशेज़ वगैरह या एलर्जी वगैरह उसको भी ये ट्रीट कर रहा होता है। और अगर नज़ला ज़ुकाम जो नॉर्मली हो जाता है, कोल्ड हो जाते हैं, तो ये उसके भी सिम्टम्स को ट्रीट कर रहा होता है। तो ये बहुत ही अच्छा कफ सिरप है। इसके अलावा जो स्मोकर्स कफ होते हैं, यानी कि जो लोग जो है वो सिगरेट नोशी बहुत ज़्यादा करते हैं, सिगरेट बहुत पीते हैं, तो उससे जो उनको खांसी होती है उसको भी ये बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं। इसके अलावा और भी जो दूसरी खांसियाँ होती हैं जो सांस की बीमारियों की वजह से हो जाती है, जैसे ब्रोंकाइटिस हो गए, इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रोंक्यूल्स वगैरह, तो उसको भी ये बहुत अच्छे से ट्रीट करती है। तो ये बहुत ही अच्छा कफ सिरप है, लेकिन इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। अगर आपने इसके साइड इफ़ेक्ट्स देखने हैं तो मैंने इस पर अलग से वीडियो बनाई भी है, आप वहाँ से भी इसको देख सकते हैं। और हमेशा इसको आपने अपने फिजिशियन और फार्मासिस्ट से कंसल्ट करके ही यूज़ करना है, खुद से आपने इसको नहीं यूज़ करना, ठीक है। बिकॉज इट्स अ मेडिसिन, तो इसको एज अ मेडिसिन ही यूज़ करें आप। बाकी ओवरऑल देखें तो ये बहुत ही एक अच्छा कफ सिरप है और बहुत अच्छे से जो है ख़ासकर खांसी को बहुत अच्छे से ये ट्रीट करता है। ओके, तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। थैंक यू। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से फ़ायदा हुआ होगा। मेरे चैनल को लाजमन सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपको इस मेडिसिन से रिलेटेड या किसी भी मेडिसिन से रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन करना हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको रिप्लाई भी कर दूंगा। और अगर आपको ये मेडिसिन चाहिए हो या XYZ कोई भी मेडिसिन आपको चाहिए हो तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भी रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको ये मेडिसिन सप्लाई भी कर दी जाएगी। तो अब अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और अब अपने फार्मासिस्ट डॉक्टर अब्दुल राफे को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।